डॉक्टर ने भाई कमाल कर दिया भाई काम साहब। ना कर रहे, कितने देखिए दिन से है लड़की को खांसी थी बहुत दिन से और है। चेक कहाँ कर रहा है भाई अरे डॉक्टर। तुम चिंता मत डॉक्टर करो, ने तुम क्या बिल्कुल कहा, सही ध्यान डॉक्टर से पे आई सुनो। हो। खांसी तो इसकी तुम्हें बात को ऐसा मान लो सुनकर जिंदगी भर के लिए खत्म। लड़की जो है भाई साहब खांसी हो थोड़ी सके चौंक ये दवाई जाती से, है। और 2 टैबलेट में कमाल रोक का दूंगा। डॉक्टर है भाई साहब। ये लो, ऐसे आज डॉक्टर ही को पानी से कहते शाम को खा लियो। हैं झोला छाप डॉक्टर। कमाल है भाई साहब, गजब हो गया भाई खांसी तो साहब। तुम्हें भी हो रही है। जुकाम उस लड़की को था, तुझे देख के छींक मुझे हो अब रहा बालक है फट भाई, गया। कमाल भागा कर दो। दिया।